नंबर की एक्सरसाइज स्टार्ट। आदेश शांति से बैठ जाओ एक बार। 25.3 96.9 28.6 99.4 20 लाइन मिस कर दी है ना कि स्टॉक्स कितने छापे हैं 1566 सही। 26.4 98.5 24.9 64 लाइन मिस कर दी, ये देख लो। 35.8 96.8 32.5 94.9 31.9 96.9 33.5 93.8 लाइन मिस कर दी है, फिर भी कितनी आई ऊपर ने 38.1 89.4 39.1 99% एक्यूरेसी 28.8 93.8 31.4 97.7 33.5 99.1 27.1 80 लाइन मिस कर दी, ये देखो। 32.1 99.6 28.4 99.4 19 लाइन मिस कर दी क्या। 36 97% एक्यूरेसी 22.6 93% एक्यूरेसी निकाली ऊपर, लाइन मिस कर दी। प्रणवेंद्र आज लाइन मिस हो गई। 36.2 99.2 20.6 97.8 हाँ जी लाइन मिस कर दी।
34.1 98.4, 32.5 98.8, 27.7 97.4। हाँ जी 36 से ज़्यादा है क्या? 36 से ज़्यादा स्पीड नितेश की कितनी थी? 39.1 99% एक्यूरेसी। एक नंबर पे, वैसे तो सभी अपने अपने नंबर पे हो, सब पास हो, कोई भी ऐसा नहीं है जो फेल हुए हो, सब किसी, लेकिन अच्छी आई है 99% की एक्यूरेसी। एक बार नितेश के लिए एक बार सभी जोरदार तालियां बजा दो भाई। विशाल है, तो विशाल है क्या? तो आपने अपना नाम क्यों बोला फिर? मैंने बता था कि विशाल के लिए बजाओ भाई एक बार फिर से, ये रह गया था। फिर 38 किसकी आई? 37, 36, 36 दो नंबर पे मनीष। 35 किसकी आई फिर? आपका क्या नाम है? साजन। साजन 3 नंबर पे साजन।